हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब। आज मैं फिर से करने वाली हूँ स्नीजिंग चैलेंज और ये भी रिक्वेस्टेड वीडियो है। मुझे हिकअप्स की भी वीडियो कर रहे हैं, नाम भी मुझे याद हो गया, इतनी बार उन्होंने मुझे कमेंट किया है कि लॉन्ग हिकअप्स वीडियो करिए। ब्रिजेश सक्सेना और उन्होंने और एक दो लोग और हैं, एक गर्ल हैं सिमरन नेगी, उन्होंने भी किया है रिक्वेस्ट हिकअप्स का ही और स्नीजिंग का भी। तो मुझे कुछ लोगों के नाम रट गए हैं इतने ज़्यादा कि वो इतने ज़्यादा कमेंट करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं। तो आप लोग की रिक्वेस्ट मैं कंप्लीट करूँगी, लेकिन धीरे धीरे करूँगी क्योंकि पीछे की जो रिक्वेस्ट है पहले मुझे वो कंप्लीट करनी है ना। और मैं अपने अपने डेली व्लॉग्स भी डालती हूँ साथ में, तो वो भी मैं डालती हूँ और चैलेंजेस भी मैं डालती हूँ, दोनों चीज़ डालती हूँ। तो आप लोग दोनों चीज़ देखा करिए। ऐसा नहीं है कि मैं हिकअप्स डालूँगी केवल तो तभी आप देखेंगे, केवल स्नीजेस डालूँगी तो भी आप देखेंगे। तो दोनों में सपोर्ट करिए, ठीक है। तो आज मैं लेके आई हूँ स्नीजिंग चैलेंज और ये मैं करने वाली हूँ धनिया पाउडर से। आई थिंक कि मिर्ची पाउडर से, गरम मसाला से, मैच स्टिक से, ग्रास से, लीफ से, जिसने मैंने किया है उससे बाकी लोग भी कर चुके हैं, लेकिन धनिया पाउडर से मुझे नहीं लगता कि अभी तक किसी ने किया है वाईटी के ऊपर ये चैलेंज। तो इसलिए मैं लेकर के आई हूँ धनिया पाउडर से, क्योंकि धनिया पाउडर भी काफ़ी ज़्यादा होता है कि उससे छींक आ जाती है, ऐसा होता है तो तीखा तो नहीं होता लेकिन छींक आ जाती है उससे, इस तरीके का होता है। और ये वीडियो भी मैं करूँगी अनकट वीडियो। और बाकी के मेरे चैलेंजेस आप देख सकते हैं, मेरे चैलेंजिंग वीडियोज़ की प्लेलिस्ट में मैं आई कार्ड में और एड स्क्रीन में दोनों में लगा दूँगी। आप वहाँ से टच करेंगे तो सारे चैलेंजेस ओपन हो जाएंगे, तो वहाँ जा कर के आप देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्नीजिंग चैलेंज पार्ट आई डोंट नो व्हाट चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ही लिया है धनिया पाउडर, ये देखिए धनिया पाउडर लिया है मैंने। ये गरम मसाला नहीं है, धनिया पाउडर आप देख सकते हो, क्योंकि गरम मसाला जो होता है ना वो थोड़ा ज़्यादा डार्क ब्राउन होता है, ये थोड़ा सा लाइट ब्राउन है। ये धनिया है, धनिया पाउडर है। इसमें इस तरीके के ग्रैन्यूल्स भी हैं धनिया के, जो धनिया को मिक्स करके बनाए जाते हैं ना वो वाले। तो चलिए इससे करते हैं अपना स्नीजिंग चैलेंज पार्ट व्हाटएवर उड़कर मेरी नाक में आ गई, जैसे मेरी सांस ली। टेस्टलेस है, बिल्कुल टेस्ट नहीं है इसमें। बहुत तेज सारी इससे तो चीख। बहुत तेज़ छींक आ रही है इससे। ये मेरी नोज़ में भी चला गया ना, ये बाहर से सूंघने पर आई नहीं रही थी, तो थोड़ा सा मुझे नोज़ में डालना पड़ा कि देखें क्या रिएक्शन करता है। तो बहुत तगड़ा वाला रिएक्शन है ये तो।
ओके, इसको दोबारा करते हैं, स्पेल करके देखते हैं। अंदर तक वो चला गया धनिया पाउडर बिल्कुल अंदर तक लूस के। बहुत तेज़ तेज़ छींकें आ चुकी है मुझे। मतलब ठीक रही आती तो ज़्यादा प्रॉब्लम होती, आ जाती तो सब निकल जाता है तो गॉड। नाक में मेरे बहुत ज़्यादा मिर्ची सी लग रही है। मैं नोज़ बनाना था ना थोड़ा सा, इसलिए। और काफ़ी ज़्यादा मुझे छींकें आ गई है और सर भी मेरा काफ़ी ज़्यादा घूम रहा है। और अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो कर लीजिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है इट्स मी कुमुद। मेरे अबाउट में मिल जाएगा आपको मेरा इंस्टाग्राम हैंडल। ओके, लास्ट बार मैं करके देखती हूँ एक, आती है नहीं। तो अब इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। आ चुकी है मुझे जितनी ज़्यादा मुझे आनी थी स्नीजेस। तो चलिए करते हैं इस वीडियो को यहीं पर एंड। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और कैसा लगा आपको वीडियो, कमेंट ज़रूर करिएगा। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, ना ही लाइक करते हैं, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए करिए, बहुत अच्छा लगता है। और कमेंट भी करा करिए। एंड ऑल्सो लेट मी नो कि आपकी नेक्स्ट रिक्वेस्ट क्या है, और थोड़ी सी जेन्युइन रिक्वेस्ट करा करिए। कुछ लोग फालतू बोलते हैं तो उनको मैं इग्नोर करती हूँ, अवॉइड करती हूँ, मैं नहीं सुनती उनकी बात क्योंकि कितने लोग होते हैं यूट्यूब पर आते हैं जो वीडियो देखते हैं, कितने लोगों की बातें सुनेंगे आप, किस किस की सुनेंगे। तो बस जस्ट अवॉइड करना चाहिए, इग्नोर करना चाहिए। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, कीप सपोर्टिंग, बाय बाय।